मुझे नहीं जाना डॉक्टर के पास। अम्मी तो रूठी हुई महबूबा की तरह अदाएं दिखा रही हैं। हाय हाय, तुझे कैसे पता रूठी महबूबाएं कैसे रूठती हैं? मुशाहिदा भी किसी चिड़िया का नाम है बेबे। बे छड़ कार चिड़िया को, तुम दोनों को कोई शर्म है? जाके बहन को देख के आए हो? क्या सोचती होगी कि सुबह से किसी ने मुझे मुंह ही नहीं लगाया? तुम वहाँ कदम नहीं रखोगे। तू तो ऐसे उठी जैसे मुर्दा कफन फाड़ के उठता। क्या हुआ है? उसने उस पेंडू पेस्ट्री के पैसे देने, या फिर तू भी डर गई है? डर गई उस गुल की गल्लों से? हाँ, ये बात नहीं है बेबे, ये वहाँ कदम नहीं रखेगा। मैं कौन सा मरे जा रहा हूँ उधर जाने के लिए अम्मी। जाने का सोचना भी मत, वरना क़यामत वाले दिन अपना दूध नहीं बख्शूंगी। अल्लाह दस दूध नहीं बख्शूंगी? सारी जिंदगी बच्चों को पाउडर के दूध पे पाला है तो दूध नहीं बख्शूंगी? क्या कंपनी को नहीं बख्शेगी तू? है आई बटी। हाँ।